एक दिन एक देहाती किसान को अपने खेत में एक अजीब सा अंडा मिला। किसान ने समझा ये मुर्गी का है, मगर उसमें से निकला एक नायाब कीवी परिंदा। कीवी बोलने लगा और कहा, अगर तुम मेरी हिफाजत करो मैं तुम्हें खजाने का राज बताऊंगा। किसान ने उसे पाला, मगर दिन बह दिन लालची होता गया और कीवी से जबरदस्ती खजाने का पता पूछा। कीवी ने गुस्से में जादुई आवाज निकाली और किसान खुद खेत में दरख्त बन गया। लेकिन किसान भी चल नहीं सकता, और तुम तो लाइक और सब्सक्राइब भी नहीं करते।